करना है। पीछे की डिस्पैच कुछ इस प्रकार के रखे हैं, ये भी बिल्कुल एंड। और ये रहे आगे के डिस्पैच, और ये रहा हमारा ऑयल फिल्टर, ये लगेगा एक मिनट। और टीवीएस शोरूम के पीछे से कुछ इस प्रकार का दृश्य कर्णप्रयाग का दिखता है। तो टायर तो अभी चेंज हुआ नहीं, लेकिन अभी हम कर रहे हैं वॉशिंग, और सबसे लास्ट काम रह जाता है पॉलिश, और पॉलिश कुछ इस प्रकार से आज होगी गाड़ी पे। गुड इवनिंग, स्वागत करते हैं आप सभी का यूके विजय ब्लॉग में। और काफ़ी लंबे समय के बाद, कम से कम एक हफ्ते बाद आज ब्लॉगिंग की स्टार्ट कर रहा हूँ अपने स्टूडियो से। और आज का ब्लॉग होने वाला है कुछ खास, करेंगे हम बाइक की सर्विस। काफ़ी लंबे समय बाद अब जाके हम फ्री हुए हैं अपने स्टूडियो के वर्क से, तो आज हम करने वाले हैं बाइक की सर्विस, क्योंकि हम बिल्कुल लगभग फ्री हो चुके हैं, 90% हम फ्री हो चुके हैं। और नया सीज़न लगेगा अप्रैल 13-14 से, तो उस काम के लिए हम बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। और बाकी तोपाल जी भी लगे हैं लास्ट काम निपटाने पे। कितना रह गया है? कुछ कटिंग कर रहा हूँ 2-4 बस। समय से हम काम पे बिजी हो गए थे अपने स्टूडियो में, इसलिए बिल्कुल भी शूट करने का टाइम नहीं मिला, और ना कहीं जाने का टाइम मिला, ब्लॉग बनाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला। तो अब फाइनली हमारा काम हो चुका है कंप्लीट, खाना खा के और थोड़ा सोने के बाद अभी फ़िलहाल मैं आ चुका हूँ स्टूडियो पे। परमानेंट पार्किंग, और यहाँ से चलेंगे हम टीवीएस शोरूम की ओर। चले भाई यहाँ से साइड। भाई जी चेक करेंगे गाड़ी की कंडीशन किस प्रकार की हो रखी है, और उसके बाद सर्विस होगी हमारी चालू करना है। भाई ये भी देखना यार, इसका 4x4 का वायर पहले निकाला जाएगा, इंजन ऑयल और टायर होगा इसका चेंज। टायर बिल्कुल गंजा हुआ था इसका। 1.2 ईयर बैक। हाँ, टायर और डिस्प्ले। टीवीएस शोरूम में एक नया परिवर्तन हो रखा है, और कस्टमर के लिए ये सोफ़ा यहाँ लगा है इस बारी। चलो इसमें ये वाली तुम्हारे आवाज खोल दिया था इसका, चढ़ाओ मना कर रही नहीं, क्या वो कर रहे हैं। पीछे की डिस्प्ले कुछ इस प्रकार के रखे हैं, ये भी बिल्कुल एंड हो चुके थे। हवा तो बाद में हो जाएगी, वो गाड़ी में हो जाएगी। पीछे का काम हो चुका है कंप्लीट, और अब आता है आगे का नंबर। सबसे पहले टायर और डिस्प्ले। और ये रहे आगे के डिस्पैच, ये भी बिल्कुल एंड पे।
ऑयल निकल चुका है और ये क्या है, फिल्टर, ऑयल फिल्टर है सर। ऑयल फिल्टर। ये आपका चेंज होगा, ये देखिए। हाँ, और ये रहा हमारा ऑयल फिल्टर, ये लगेगा एक नया। टीवीएस शोरूम में एक नया चेंज देखने को मिला। जो पहले पंकज हुआ करता था, पंकज उदास अब यहाँ से चले गया और भाई नया आ रखा है विशाल, विशाल राज। अब पड़ेगा इंजन ऑयल और उसके बाद से लास्ट रह जाएगा हमारा टायर, आगे का टायर, जो कि कुछ इस प्रकार का हो रखा था। टीवीएस शोरूम के बिल्कुल पीछे हम खड़े हो रखे हैं और यहाँ से कुछ इस प्रकार का दृश्य कर्णप्रयाग मार्केट का दिखता है। नदी के इधर वाला पोर्शन पड़ता है, ये है सुभाष नगर, कुछ इस प्रकार का दृश्य, और पल्ली पार पड़ता है ITI। और यहाँ होता सबसे ज़्यादा गंदा, तो यहाँ करनी है सफाई चेन के साइड। तो टायर तो अभी चेंज हुआ नहीं, लेकिन अभी हम कर रहे हैं वॉशिंग। गाड़ी की वॉशिंग होगी तगड़े तरीके से आज, काफ़ी लंबे समय बाद। कुछ इस प्रकार से वॉश होगी गाड़ी, और देख सकते हो आप, निरमा साबुन डालने की कोई ज़रूरत है नहीं अब। तो फाइनली वॉशिंग कंप्लीट हो चुकी है और अब होगी इस पर लास्ट पॉलिश, और उसके बाद बच जाएगा हमारा टायर। टायर करेगा मनोज फिट, है नहीं मनोज बेटा? हाँ, मैं कर देगा। और क्या, अभी पहले मैं ये काम तो करता था दिल्ली में। और लास्ट रह गया था एयर फिल्टर। एयर फिल्टर भी हो चुका है चेंज, और अब लगाएंगे इस पर नया एयर फिल्टर। ये रहा नया एयर फिल्टर और ये रहा पुराना वाला जो अभी तक यूज़ हो रहा था, और ये लगेगा इस पर आज नया। इस गाड़ी को। और सबसे लास्ट काम रह जाता है पॉलिश, और पॉलिश कुछ इस प्रकार से आज होगी गाड़ी के। और फाइनली अब लास्ट में बनाते हैं अपना बिल और देखते हैं आज का कितना सर्विस का बिल हो रखा है। तो फाइनली सर्विस हो चुकी है और बिल मिल रखा है 2200 रुपये का। काफ़ी टाइम बाद सर्विस हुई आज, तो 2200 रुपये का बिल। चलिए, तो फाइनली गाइज देखा होगा आपने, आज सिर्फ और सिर्फ बाइक सर्विस काफ़ी लंबे टाइम बाद सर्विस करने का मौका मिला, और बिल बना हमारा आज का 2200 रुपये का। सर्विस चार्ज जो भी है, जितना भी सामान लगा वो सब आपको दिखाया। टीवीएस शोरूम से काफ़ी आगे आ रखे हैं बाइक की राइडिंग लेने के लिए, तो अभी कोई दिक्कत नहीं, कोई शिकायत नहीं, बिल्कुल बिंदास चल रही है।